मेरा नाम डॉक्टर अशोक अरोड़ा है। मैं पिछले 30 वर्ष से यहाँ कान गला रोग सर्जन के रूम में करता हूँ। कई लोग कहते हैं मेरे कान में घंटी की आवाज़ आती है। ये रिंगिंग सेंसेशन है जो कि नसों में खून का दौरा कम हो जाता है, उसकी वजह से ऐसा होता है। इसमें जो भी आपका नज़दीक डॉक्टर है उसको दिखाएं और लंबे समय दवाई चलती है। अगर उसे आराम पड़ जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इसमें मशीन लगानी पड़ सकती है।